जोर से नहीं, धीरे धीरे। यार तू क्यों उसके अंदर डालने लगा? देख जैसे मेरी हुई है वैसे तेरी हो जाएगी अब। आगे आगे को जा रही है। घास की तरफ को जा। ओ घास की तरफ को चल। गंदा पानी है ये तो। देखिए अपने हाथ भी धुल जाएंगे। पागली पता किसका, यहाँ रानी नहाती थी पूरा समुद्र बना के इसको। तो तू भी रानी है, तो कोई भी तो रानी बोलते थे। तू भी रानी है क्या? तो देखो भी रानी है। और राजा कहाँ रहते थे तब? राजा राजा यहाँ राजा किसके अंदर नहाते थे? राजा तो ये राजा जहाँ पे खड़े होते थे, यहाँ पे खड़े होके बातें करते थे। नहीं इतना मैं धक्का दे दूँ, धक्का दे दूँ, धक्का दे दूँ। नहीं मैं नहीं राजा कोई, मैं नहीं कोई रानी। मम्मी दे, ये तो बहुत शादी दादा।